हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे लौंग के फायदों के बारे में। दोस्तों, आपने लौंग का नाम तो सुना ही होगा, जो कि भारतीय मसालों में प्रयोग किए जाते हैं। दोस्तों, इसको हम मसाले के रूप में ही प्रयोग नहीं करते, बल्कि इसके औषधीय गुण भी हैं, जिनसे आप अपनी अनेक बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, बात अगर खाने को जायकेदार बनाने की हो या फिर पेट से जुड़ी किसी समस्या का हल ढूंढना हो, तो लौंग का सेवन काफी फायदेमंद होता है। मगर इन सब छोटी छोटी प्रॉब्लम्स के साथ साथ लौंग आपको अनेक हेल्थ प्रॉब्लम से भी बचा कर रखता है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं वो कौन कौन सी बीमारियां हैं जिसमें आप लौंग का प्रयोग करके अपनी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, गैस की समस्या को आप लौंग से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, भागदौड़ भरी जिंदगी और खराब खान पान के चलते अक्सर गैस की समस्या हो जाती है। ऐसे में रोज रोज दवाओं का इस्तेमाल सेहत के लिए काफी हानिकारक हो सकता है, तो आपको घरेलू नुस्खों का रुख करना चाहिए। गैस के लिए सबसे लाभकारी औषधि है लौंग। गैस और कब्ज की समस्या से निजात पाने के लिए सुबह खाली पेट 1 गिलास पानी में लौंग तेल की कुछ बूंदे डालकर पीने से आपको आराम मिल जाएगा। इससे आपके पेट की गैस खत्म हो जाएगी। सर्दी जुकाम में फायदेमंद। दोस्तों, बदलते मौसम में सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है। ऐसे में लौंग आपको इस समस्या से राहत दिला सकती है। सर्दी जुकाम या गले में खराश होने पर मुंह में एक लौंग रख लें। इससे आपको सर्दी जुकाम में राहत के साथ साथ गले में होने वाले दर्द से भी छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, लौंग मुंह की दुर्गंध को भी दूर कर देती है। पायरिया से ग्रसित लोग हो या फिर भूखे पेट या फिर काफी देर से बात न करने वाले लोगों के भी मुंह में बदबू हो जाती है। लौंग से आप मुंह की बदबू और दांतों के दर्द को हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको 1 महीने तक लगातार रोज सुबह मुंह में साबुत लौंग को रखना है और उसको धीरे धीरे चबाकर उसका सेवन करना है। इससे आपकी जो मुंह की दुर्गंध है वो दूर हो जाएगी। चेहरे के दाग धब्बे दूर करें। दोस्तों, लौंग से आप अपनी सुंदरता को और भी ज्यादा निखार सकते हैं। जिन लोगों के चेहरे पर दाग धब्बे या फिर डार्क सर्कल हैं, उनके लिए लौंग बहुत ही फायदेमंद है। लौंग के पाउडर को किसी भी फेस पैक या फिर बेसन के साथ मिलाकर अपने चेहरे पर लगाएं। एक बात का खास ख्याल रखें कि लौंग पाउडर को आप चेहरे पर डायरेक्ट अप्लाई ना करें। ये बहुत गर्म होती है और इससे जलन भी हो सकती है। इसलिए इसका प्रयोग आप बेसन या फिर दूसरे फेस पैक के साथ कर सकते हैं, जिससे आपको बहुत ही फायदे मिलेंगे। बालों को झड़ने से रोकें। दोस्तों, अधिकतर लोगों में बाल झड़ने और बालों के रूखेपन की शिकायत होती है। इसके लिए सबसे असरकारी उपाय है लौंग। दोस्तों, इस नुस्खे के लिए आप लौंग को पानी में उबाल लें और फिर उस पानी से अपने बालों को धोएं। इससे आपके बालों में चमक आ जाएगी और कुछ ही दिनों में बाल मजबूत भी हो जाएंगे। तो दोस्तों, आप भी लौंग का प्रयोग करके अनेक बेनिफिट उठा सकते हैं। तो दोस्तों, आप भी लौंग का प्रयोग करें और अपने लिए फायदा उठाएं। दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसे भी दबा दें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।